गाइस, भेड़िया मूवी में वरुण धवन ने जैसे एक भेड़िए का रूप ले लिया था, वैसे ही पंजाब की एक वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रही है जिसमें एक इंसान ने पलक झपकते ही एक लोमड़ी का रूप ले लिया। पंजाब के संगरूर डिस्ट्रिक्ट के सलेड़ा गांव से 3-4 लोग देर रात को शादी से अपने घर की तरफ लौट रहे थे। तभी रास्ते में एक सुनसान रोड आती है। उस सुनसान रोड के दोनों तरफ घना जंगल था। तभी अचानक उनको रोड के साइड में एक आदमी दिखता है। तब वो काफी ज्यादा डर जाते हैं कि कहीं वो लुटेरे ना हो। तभी गाड़ी में बैठे एक आदमी ने अपने फोन का कैमरा ऑन कर लिया और उसके बाद कैमरे में एक ऐसी भयानक चीज रिकॉर्ड हो गई जिसे देखने के बाद गाड़ी में बैठे सारे लोग काफी ज्यादा डर गए। अब आप लोग एक बार उस वीडियो को देखो और कमेंट करके जरूर बताना क्या सच में वो एक स्किन वॉकर है। वीडियो देखो।